ये था इस साल तो वो, और ये ग्वालियर जैसे गया था मैं, हार्ट बीट बढ़ रही थी गुरुजी, तो उन्होंने बता दिया कि आपके हार्ट में कुछ प्रॉब्लम, वो उसी के हार्ट में कुछ होगा, तुम्हारा हार्ट बहुत हार्ड है, चिंता न करो, मस्त रहो। हे गुरु ब्रह्मा, हे गुरु विष्णु, हे शंकर भगवान, आपके चरणों में, हे गुरुदेव प्रणाम, आपके चरणों में। बेटा बताइए। करुण शंकर महादेव जी को कोटि कोटि प्रणाम। खुश हो बेटा। गुरु जी दरबार से जुड़े हुए 7 साल हो गए, तो काफी कुछ बाबा माँ की कृपा से लाभ मिला है सभी लोगों को, और कुछ दिनों से मेरे सर सब शारीरिक कष्ट मेरे अंदर आ रहे बाबा। तो अभी इस समय खड़ा हूँ, हृदय गति बहुत तेज चल रही है मेरी। आंखें बंद करो। चल जाएगी आरोग्य वाले। इसकी जप की ऊर्जा, इसकी पुण्य, जप के पुण्य बाहर निकाले जाए, सब बाहर लाए जाए। ओम शिव त्रिपुर सुंदरी प्रभाव, इन लिंग बाहर लाई जाए, खींच के खींच जाए इसे बाहर। ये था इस साल नक्का जैसे शुद्धि। इसमें जो तैत भी निकाला जाए, कमर से काट दिया जाए, फाड़ के बाहर निकाला जाए, सेव पाँव खिला दिए, दोनों आंख जोड़ दिए जाए कटे हुए, और जो इसके प्रजनन अंग गायब है, प्राइवेट पार्ट सब लगाया जाए, सूच में सक्रिय कर दिया जाए। शुद्धि जो वीर्य नाश करके ओझ खा गई और पोषक नष्ट किया और खींच के लाया जाए, वापस दिया जाए। शुद्धि वापस दिया जाए, इसको सारी शक्ति इसको वापस दिया जाए, खींच के सब नोच के खा गई जो। लेपन कर दिया जाए। 5 बार बोलो, 3 बार बोलो ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। इसकी जो जप की ऊर्जा है स्वयं की मस्तक पे बची हुई स्थापित कर दीजिए। आगे चक्र के समझ आँख खोलो, बंधन खींचो 3 बार। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। आँख खोलो। अब ठीक हो? हाँ गुरु जी, बस यही। अब चलो फिर, चल के आओ फर्स्ट क्लास, गहरी गहरी सांस लो, चलो। अब तुम एकदम अच्छे, फर्स्ट क्लास, कोई भी कष्ट नहीं। बैठ उठ के देखो, बैठो उठो, देखो कमजोरी तो नहीं है, खड़े हो, एकदम फर्स्ट क्लास। गुरुजी अभी मैं जैसे खांसी ज्यादा हो रही थी। खांसी नहीं थी यार, ये कुछ और था, अभी निकाला हमने। सुनो तो वो, और ये ग्वालियर जैसे गया था मैं, हार्ट बीट बढ़ रही थी गुरुजी, तो उन्होंने बता दिया कि आपके हार्ट में कुछ प्रॉब्लम, वो उसी के हार्ट में कुछ होगा, तुम्हारा हार्ट बहुत हार्ड है, चिंता न करो, मस्त रहो। बस गुरुजी यही आपसे कामना। अब कोई कष्ट है बचा? अब ये आपको लग रहा है कोई कष्ट? कंपन हो रहा है शरीर थोड़ा। अब कंपन तो होगा, कंपन हटा दें, कंपन तो होने दो थोड़ा। आंखें बंद, डरो मत, पीछे सब शांत। अभी गुरुजी यहाँ भी चल के आ रहे थे, जैसे चल रहे थे या चलते थोड़े बहुत सांस जोर से फूलने लगती है गुरुजी। ऐसा है? हाँ। अब कुछ कहलाओ नहीं, अब बढ़िया हो तुम, अब कोई कष्ट नहीं।
कोई कष्ट जो हो रहा है, कोई कष्ट तो नहीं है? नहीं गुरुजी, अब तो कोई नहीं, बस इतना यहाँ से कमजोर थे आप, कोई कमजोरी तो नहीं है कुछ? हाँ नहीं है सर। सब निकल गए, सब गंदगी गई, लंग्स में कैंसर बन रहा था तुम्हें, ठीक है, किसी के कारण प्राइवेट पार्ट तुम्हें महसूस ही नहीं होते थे, गायब थे बिल्कुल। अभी सब किया है दरबार ने, ठीक है, जो बताने लायक भी नहीं है। आप सब टर्न हो, जब जारी रखो अपना। गुरुजी तो जस्ट ही चल रहा है गुरुजी। हाँ बिल्कुल बढ़िया करते तो हो। गुरुजी बस इतना आशीर्वाद है कि बस पद यात्रा में शामिल हो सके। बिल्कुल हो पाओगे। अब जो तुम्हारा वीर नाश हो जाता था लगभग रोज, अब नहीं होगा, ठीक है। गुरुजी बस यही आशीर्वाद बनाए रखें। वो भी निकाली हमने, लिंग वैर भी लटकाए घूम रहे थे। खुश हो।